देखो दोस्तों, कभी मैंने अपनी लाइफ में कभी देखा ही नहीं, इतिहास में भी नहीं देखा कि टटीरी जो होती है ना, टटीरी वो छत पे अंडे देती है। जो छत पे अंडे तभी देती है जब कोई बारिश का ज़्यादा तेज़ संकेत आता है, जो जैसे तेज़ बारिश हो। देखो दोस्तों, ये अंडे दे के बैठी हुई है यहाँ पे, तो ये छत रही है। कभी भी मैंने इसको छत पे या पेड़ पे बैठते हुए कभी भी नहीं देखा। आज कोई छत पे अंडे दे के बैठा हुआ है। पास में जाना नहीं चाहता, पास जाऊँगा तो प्रॉब्लम आएगी, खाने को भागेगा ही।